फ्रेंच फ्राइज में सबसे इम्पॉर्टेंट है पोटैटोज का सिलेक्शन। हमें ये पुराने वाले यूज़ करने हैं। इनमें वाटर कंटेंट भी कम होता है और स्टार्च भी कम होता है। वो जो नए वाले होते हैं जिनकी थोड़ी सी स्किन निकली हुई होती है वो हमें बिल्कुल भी नहीं यूज़ करने हैं। आप सब्जी वाले भैया को बोलोगे कि वो पुराने वाले पोटैटोज चाहिए तो वो आपको तुरंत निकाल के दे देंगे। तो चलिए इन पोटैटोज की स्किन अच्छे से निकाल देते हैं और इन्हें एकदम अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो देखिए ये एकदम अच्छे से क्लीन हो गए हैं और इन्हें अब कट करना शुरू करते हैं। इन्हें एकदम ही इवनली कट करना है, तभी फ्राइज एकदम अच्छे से इवनली कुक होगी और एकदम क्रिस्पी बनेगी। मुझे पर्सनली फ्राइज थोड़ी सी पतली पसंद है, जल्दी कुक भी हो जाती है और अच्छी क्रिस्पी बनती है। आपको जैसी पसंद हो आप उस हिसाब से कटिंग कर सकते हो। देखिए एकदम इवनली ऐसे ही कट करनी है, अच्छी लग रही है ना। और अब मैंने ये ठंडा पानी ले लिया है। हमें इन्हें कट करके तुरंत ही ठंडे पानी में डालते जाना है ताकि इनका कलर ना चेंज हो जाए। देखिए सारी फ्राइज कट होकर रेडी है। आप ऐसी इवन कटिंग के लिए कोई भी मार्केट में अवेलेबल फ्रेंच फ्राइज कटर भी यूज कर सकते हो। अब हमें इन फ्राइज को ऐसे ही 15 से 20 मिनट इस ठंडे पानी में छोड़ देना है। देखिए 15 मिनट हो गई है। अब इन फ्राइज को इस ठंडे पानी में एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए इनका काफी सारा स्टार्च निकल गया है। और अब ये नॉर्मल पानी ले लिया है और इसमें इन फ्राइज को ट्रांसफर कर लेंगे। और वापस से हमें ये सेम प्रोसेस रिपीट करनी है। इस पानी को चेंज कर लेते हैं। वापस से फ्राइज को वॉश करके इस क्लीन पानी में ट्रांसफर कर लेंगे। ये प्रोसेस 2 से 3 बार करेंगे तभी पोटैटोज का स्टार्च कंप्लीटली निकल जाएगा और फ्राइज एकदम अच्छी क्रिस्पी बनेंगी। तो देखिए इसे अब मैं ये तीसरी बार धो रही हूँ और इसे एक बाउल में ट्रांसफर कर लेते हैं। और अब हमें इन फ्राइज को हाफ बॉईल करना है। देखिए पानी अच्छे से गर्म कर लेना है और इसमें मैंने 1 टेबलस्पून जितना नमक ऐड कर दिया था और इन फ्राइज को इसमें डाल देंगे। अब हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे एग्जैक्टली 4 मिनट तक पकाना है। 4 मिनट से ज़्यादा नहीं वरना ये ओवर कुक हो जाएंगी। तो देखिए एग्जैक्टली 4 मिनट हो गई है और मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। ये बस अराउंड 40 to 50% जितनी ही पक जानी चाहिए। और इन्हें निकालते वक्त फ्लेम भी ऑफ कर देंगे और फिर ऐसे किसी क्लीन किचन टॉवल पे इन्हें स्प्रेड कर देना है ताकि इनकी एकदम गर्म भाप निकल जाए। अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। देखिए इनमें ऐसी इलास्टिसिटी आ जानी चाहिए। हमें इन्हें एकदम ड्राई करना है। ऊपर से भी एक कपड़े से पैड ड्राई कर देंगे और फिर इन्हें थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक ये एकदम ही सूख नहीं जाती है। देखिए ये एकदम अच्छे से सूख चुकी है। तो चलिए इन्हें बाउल में ट्रांसफर कर लेते हैं। इन्हें पूरी तरह से ठंडा होने देना है। आप चाहो तो फ्रीजर में आधा घंटा रख दीजिए बेस्ट रिजल्ट्स के लिए। अब इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लावर। अगर आप उपवास के लिए बना रहे हो तो आप पोटैटो स्टार्च भी यूज कर सकते हो और इसे एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये रेडी है। चलिए फ्राई कर लेते हैं। तेल एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए और इन्हें फुल फ्लेम पे ही फ्राई करना है। एक साथ ज्यादा मत डालिएगा और इन्हें एग्जैक्टली 1 मिनट तक फ्राई करना है। हम बेस्ट रिजल्ट्स के लिए इन्हें डबल फ्राई करेंगे। तो 1 मिनट हो गई है। हम इन्हें निकाल लेते हैं। इस स्टेज पे आप इन फ्राइज को ठंडा करके फ्रीजर में स्टोर भी कर सकते हो। इनमें ऐसी इलास्टिसिटी आ जाएगी और ये टूटेगी नहीं। ये शेप इंटैक्ट रहता है इनका। आप इन्हें फ्रीजर में किसी एयरटाइट कंटेनर में या जिपलॉक बैग में स्टोर कर दीजिए और जब भी खानी हो बस एक बार फ्राई करिए और सर्व करिए। तो चलिए इन्हें सेकेंड फ्राई कर लेते हैं। सेकेंड फ्राई में भी फ्लेम फुल ही रखनी है और 1 से 2 मिनट मैक्सिमम, बस इतनी देर में ही एकदम अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। अगर इन्हें लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये अंदर से ओवर कुक हो जाएंगी और फिर ये सॉगी हो जाएगी। इसीलिए हमें इन्हें फुल फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो देखिए ये एकदम रेडी है। एकदम बढ़िया गोल्डन ब्राउन लग रही है और देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी करारी आवाज आ रही है ना।
तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कैसी बनी।